जब इन्वेस्टिगेशन हुई, पोस्टमार्टम हुआ, तो ये पाया गया कि इस जो कफ सिरप था, ठीक है, कोल्ड रिफ नाम का जो कफ सिरप था, उसमें काफ़ी अधिक मात्रा में एक पॉइजनस जो केमिकल पाया गया, जिसका नाम था डीईजी, डाई इथाइल ग्लाइकोल। एक ऐसा केमिकल जो इंडस्ट्रीज में, बैटरीज में यूज होता है एज अ एंटी फ्रीजिंग एजेंट। वो केमिकल जो अपने आप में काफ़ी खतरनाक है, इंडस्ट्रीज का जो केमिकल था, वो कैसे बच्चों की दवा में पाया गया।